हेलो गाइस। तो स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोग कमेंट पे बोल रहे थे मुझे कि सेल्फी स्टिक का अनबॉक्सिंग करो, सेल्फी स्टिक का अनबॉक्सिंग करो, तो आज वैसे ही मैंने आप लोग के लिए ले आया एक सेल्फी स्टिक और बोल रहे थे कि सबसे सस्ता सेल्फी स्टिक कौन सा होगा, तो आज इसी के अनबॉक्सिंग करते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक बात बोलना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे सबसे लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच पाएँ। थैंक यू। और एक बात कि मैं पहले बता देता हूं कि मुझे कोई कंपनी वाले ने पैसे नहीं दिए हैं कि इसका एडवर्टाइजमेंट करो, ये तो सिर्फ एक नॉलेज पर्पज़ के लिए है। वीडियो देखिए और इन्जॉय कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो ये एक लिफाफे के जैसे में आया है, तो और ये स्टेपल किया हुआ, ऊपर कुछ कुछ लिखा हुआ भी है, स्टिकर लगाया हुआ है। तो चलिए इसे खोलते हैं। मैं बाद में आपको इसके दाम बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। ओह माय गॉड, इसका तो कोई काम नहीं है। डब्बा तो काफ़ी अजीब लग रहा है, ओल्ड है लगता है थोड़ा सा। खैर डब्बा से पुराना मतलब नहीं है, खाली हम लोग को मतलब है इससे जो हम लोग का मेन है सेल्फी स्टिक। और देख सकते हैं इसका मेन हाईलाइट यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग पढ़ सकते हैं क्या लिखा हुआ है। 235 डिग्री रोटेशन दिया हुआ है पूरा। मैं कैमरा पे इसको फोकस करने की कोशिश करूँगा। मेरे पास भी यही कलर का है, ब्लू कलर का, देख लीजिए, बहुत ही अच्छा है। और मेन हाईलाइट लिखा हुआ है यहाँ पे, डू नॉट नीड टू चार्ज स्नैप अवे। चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है, बस ले चलिए इसे। और तो चलिए देखते हैं इसे कैसा है। और ये रहा, ओह माय गॉड, ये तो पूरा थर्माकोल में पैक हो गया है। इसका तो कोई काम नहीं है, इसे भी हटा लेते हैं। सेफ्टी तो बहुत दी गई है। और ये रहा हमारे ये एक सेल्फी स्टिक, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कैमरा में फोकस कर रहा हूँ मैं। मोनोपोड लिखा हुआ है। जी हाँ, जैसे कि हम लोग ट्राइपॉड रहता है तो उसे 3 पैर रहता है उसका, तो 3 स्टैंड रहता है उसका, तो उसे ट्राइपॉड कहते हैं। 2 स्टैंड रहेगा तो पॉलीपॉड शायद कहते हैं, और ये 1 स्टैंड का, इसलिए इसे मोनोपॉड कहते हैं। जैसे कि हम लोग पढ़े होंगे पॉलिनोमियल, तो हम लोग जान ही गए होंगे। देखते हैं 235 डिग्री रोटेट कर रहा है या नहीं। अच्छा, कर तो रहा है रोटेट, मस्त रोटेट कर रहा है। कलर मुझे यहाँ बहुत ही इन्हेंस लगा, थोड़ा सा डिसेंट परफॉर्मेंस है। पर देख सकते हैं यहाँ पर चीप क्वालिटी का नट लगाया हुआ है, यहाँ पे प्लास्टिक का है, ये वाला पूरा प्लास्टिक का, ये दोनों, और ये रबर का, ये भी रबर का है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, ये भी रबर का है। और जो पकड़ने वाला है ये भी रबर का है। और ईयरफोन की क्वालिटी की बात करें तो ये भी काफ़ी हद तक ठीक ही है। तो चलिए देखते हैं इसका लेंथ कितना है। ओह माय गॉड, ये तो काफ़ी लंबा है, मतलब कि कैमरे में भी नहीं आ रहा होगा, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा, पर देख सकते हैं आप लोग इतना लंबा है। आ गया कैमरे में, पर मेरा गला दबा रहा है। देख लीजिए फ्रेंड, इतना लंबा सेल्फी स्टिक है, बहुत दूर से फ़ोटो मैं क्लिक कर सकता हूँ। वीडियो के लास्ट में मैं फ़ोटो भी खींच के डाला हूँ, उसे भी देख लीजिएगा। देख लीजिए कितना मस्त सेल्फी स्टिक है, मतलब कि हल्का भी है और लंबा भी है। कोई कोई सेल्फी स्टिक होते हैं जैसे
भारी होते हैं और लंबा होता है, पर ये हल्का भी है और लंबा भी है। और इसका क्वालिटी मुझे उतना ख़राब नहीं लगा, पर ठीक ही है, अच्छा है एक तरह से। और इस प्राइस में तो बहुत ही अच्छा है। और मैं आप लोगों को प्राइस भी बताने जा रहा हूँ। ईयरफोन को भी अच्छे से देख ही लीजिए आप लोग, ठीक ही है, कोई ख़राबी नहीं है। और ये रहा यहाँ इसका सेल्फी स्टिक का बटन, आप लोग देख सकते हैं, आवाज़ भी कर रहा होगा। तो यही है। और ये वाला जो रहता है ना सेल्फी स्टिक का, ये पकड़ने वाला फ़ोन, इसको टाइट रहना चाहिए। तो देखते हैं, बहुत टाइट है, ताकि फ़ोन को बहुत ही मजबूत से पकड़ पाता है। क्योंकि कोई कुछ होते हैं लूज़ होते हैं थोड़ा, जिससे फ़ोन को अगर आप ऐसे करके फ़ोटो ले रहे हैं एकदम हॉरिजॉन्टली तो वर्टिकली, तो हो सकता है कि फ़ोन गिरने का चांसेस बढ़ जाता है, और ये आप पसंद नहीं करते होंगे। तो इसीलिए ये मजबूत है और ज़्यादा फ़ोन को ग्रिप देने वाला रबर भी यहाँ पर लगाया गया है, देख सकते हैं। ये सब पूरा रबर का है, ये भी रबर का है, ये वाला रबर का है, देख सकते हैं, ये भी रबर का है। और ये जो पकड़ने वाला है ये भी रबर का है। अब मैं बताता हूँ आप लोगों को प्राइस। तो इसका प्राइस इस डब्बे में तो नहीं लिखा होगा शायद, पता नहीं, मैंने तो नहीं देखा, पहले बार देख रहा हूँ इस डब्बे को, कहीं प्राइस तो नहीं लिखा हुआ है। तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ इसका प्राइस। इसका प्राइस है जस्ट 99 रुपीज़, यानी 100 रुपीज़। तो मान के चलिए 100 रुपीज़, 99 1 रुपये का। तो 100 रुपीज़ का मैंने लिया है, और मेरे भाई ने इसे गिफ्ट किया था, एल्डर ब्रदर है वही, उसी ने गिफ्ट किया है। काफ़ी अच्छा है। सो पसंद तो आया ही होगा आप लोग को। इतने सस्ते में इतना अच्छा कहीं नहीं मिल सकता, क्योंकि कोई भारी रहते हैं, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि कोई भारी रहते हैं और हल्के ज़्यादा दूर जाते हैं, और जो लोग हल्के होते हैं वो ज़्यादा दूर भी नहीं जाते हैं, क्योंकि उसका ज़्यादा जो अंदर का फिनिशिंग रड जो रहता है वो ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाता है, इसलिए वो हल्का में बना देते हैं। इसका जो जैक है वो 3.5 mm का जैक है, हर फ़ोन में काम आ सकता है। तो बस यही था आज के वीडियो में। आप लोग कमेंट में बार बार बोल रहे थे कि सेल्फी स्टिक का अनबॉक्सिंग करो, सेल्फी स्टिक का सबसे सस्ता सेल्फी स्टिक दिखाइए, तो मैंने दिखा दिया हूँ। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा। गुड बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे अहेड।